जमीन के अंदर से पानी कैसे आता है, चलिए जानते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप अपने पापा से प्यार करते हैं तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। सबसे पहले एक होल को जमीन में तब तक गहरा किया जाता है जब तक वह ग्राउंड वाटर तक नहीं पहुंच जाता। ये पानी बारिश से आता है जो जमीन, चट्टानों और मिट्टी के बीच की जगहों में इकट्ठा हो जाता है। जब ड्रिल पानी तक पहुंच जाती है तो उसके बाद पानी के ऊपर जाने के लिए होल के अंदर एक पाइप डाला जाता है। उसके बाद जमीन से पानी को खींचने के लिए एक पंप का उपयोग किया जाता है।